अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बना रहे हैं मुर्ग मुसल्लम स्पेशल। इसको फ्राई करेंगे हाफ डन। इधर चिकन फ्राई काट रहे हैं। ये दिल्ली 6 का पता जगड़िया स्टेट दिल्ली 6 है। इधर तंदूरी हमारा रेडी हो रहा है। अफगानी तंदूरी फ्राई, इधर चिकन फ्राई छोटे पीस कर रहे हैं। वीडियो पसंद आए लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट बताइए वीडियो कैसा लगा। सब्सक्राइब करिए।